हेलो, अस्सलामुअलैकुम, कैसे हो? अच्छा, अच्छा, ठीक हो? हाँ जी, मैं एकदम फिट। और बताइए क्या हो रहा है? और बताइए क्या हो रहा है? हेलो, आपको आवाज़ तो सही आ रही है ना मेरी? वो एक्चुअली मैंने हेडफ़ोन लगाया हुआ है ना, तो हेडफ़ोन लगाकर बात कर रही हूँ, तो जभी पूछा। बिल्कुल सही आ रही है ना, बिल्कुल प्रॉपर सही आ रही है ना आवाज़? अच्छा, अच्छा, और आप बताइए क्या कर रहे थे? अच्छा, अच्छा, मैंने आपको डिस्टर्ब तो नहीं किया फ़ोन कर कर? अच्छा, अच्छा, मुझे लगा मैंने आपको ना परेशान कर दिया बिला वजह इस टाइम आप बिज़ी हो गए तो मैंने सोचा था लेकिन मैंने कॉल कर ली फिर। अच्छा, अच्छा, पक्की बात है ना बिज़ी तो नहीं ना थे, कोई काम था तो चलो कर लो बाद में बात कर लेंगे, ठीक है? अच्छा, अच्छा, वो मुझे ऐसा लगता है ना बस कि कोई परेशान ना हो मेरी वजह से, कहीं कोई बिज़ी हो और मुझसे बात करने में लग जाए, काम रह जाए उसका। अच्छा, अच्छा, हाँ। अच्छा, अच्छा, हाँ, चलो यार इतना शोर हो रहा है, सब्ज़ी वाला आ गया गली में। अच्छा, अच्छा, हाँ, और आप बताइए क्या हो रहा था? अच्छा, अच्छा, और आप सुनाइए क्या करते हैं? मतलब पूरा दिन क्या करते हैं मुझसे बात करने के अलावा? जी, जी, अपनी रूटीन तो बताइए पूरे दिन की। अच्छा, अच्छा, मैं तो बस कुछ नहीं मैं तो कुछ नहीं बस अभी पापड़ी बनाकर आई हूँ समोसे की, तो समोसे तले हैं। जी, मतलब समोसे अलग से तले हैं, पापड़ी मतलब अलग से तली है और समोसे भी बनाए हैं। जी, पहले समोसे बना लिए, जो पापड़ी बच गई उसकी पापड़ी तल ली। अभी बस वही खाने जा रही थी नीचे। एक्चुअली छत पर आ गई थी मैं कबूतर को ना दाना डालना है। हाँ जी, कबूतर आते हैं ना छत पर तो मैं उनको दाना पानी डालने आती हूँ शाम में। जी, जी, एनिमल्स को खाना खिलाना चाहिए ना, अच्छी बात होती है। आप भी खिलाया करें। चलें अच्छा सुनें मैं बाद में बात करती हूँ, ठीक है? मैं नीचे चलती हूँ अब। कहीं ऐसा ना हो मम्मी को शक हो जाए मुझ पे कि छत पे इतनी देर क्या कर रही है ये। चलिए रात में छत पर आऊँगी, कॉल करूँगी। अच्छा, अच्छा, चलिए सही है फिर बाद में बात करेंगे। ओके, ओके, अपना ख़्याल रखना जान। ओके, लव यू, बाय। ओके, ओके, लव यू, ओके, अल्लाह हाफ़िज़, बाय।